अच्छा, एक बार बहुत जोर से बारिश हो रही थी। उसकी वजह से बहुत ठंड भी बढ़ गई थी। बारिश में एक बंदर एक पेड़ के ऊपर बैठा था। ठंड की वजह से और बारिश की वजह से वो कांप रहा था। उसी पेड़ पे एक चिड़िया ने अपना घोंसला बना रखा था। वो अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ में अपने घोंसले में मस्त थी और बारिश का आनंद ले रही थी। तभी चिड़िया ने देखा कि ऊपर बंदर कांप रहा है। उससे रहा नहीं। उसने बंदर को कहा कि बंदर अंकल, तुम इतने बड़े हो, भगवान ने तुम्हारे को इंसान जैसे हाथ पांव दे रखे हैं, तुम अपना घर क्यों नहीं बना लेते जो कांप रहे हो? हम चिड़िया भी इतनी छोटी सी हैं, देखो हमने भी घर बना रखा है, अपने बच्चों के साथ प्यार से रह रही हैं, तुम अपना घर क्यों नहीं बनाते हो? जब बंदर ने ये शिक्षा सुनी, उसको बड़ा क्रोध आया कि ये छोटी सी चिड़िया और मेरे को शिक्षा देती है, मैं तेरे को अभी मजा चखाता हूँ। कह करके बंदर ने झपट्टा मारा और चिड़िया के घोंसले को तोड़ डाला। चिड़िया किसी तरह से अपने बच्चों को लेकर के जान बचा करके उड़ करके भागी। इसीलिए कहते हैं समझदार आदमी कि सीख उसको दीजिए जिसको सीख सुहाए, बंदर को क्या सीख दे, चिड़िया का घर जाए। इसका मतलब है कि आपको सीख उसको देनी चाहिए जो उसके लायक हो। चिड़िया ने बंदर को सीख दी और बंदर ने चिड़िया का घोंसला तोड़ दिया। इसलिए कहते हैं कि उसी को सीख दीजिए जो सीख के लायक हो। हाँ, बहुत बढ़िया भाई, उसको शिक्षा देनी चाहिए। बेवकूफ़ आदमी को जो शिक्षा ग्रहण ही ना कर सके, उसको शिक्षा देने का भी कोई फायदा नहीं। वेरी गुड, बहुत अच्छा।